दोस्तों, क्या आपके लैपटॉप में पोर्ट्स कम है? आज अनबॉक्स करते हैं ये 8-in-1 टाइप सी अडेप्टर। बॉक्स पर साफ लिखा है इस एक डिवाइस से आप 8 अलग अलग चीजें कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी प्रीमियम और मेटालिक है। सबसे बेस्ट पार्ट, इसमें USB-C और नॉर्मल USB दोनों का ऑप्शन मिलता है, तो ये हर लैपटॉप या पीसी में फिट हो जाएगा और इसे आप अपने फोन के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। पोर्ट्स की बात करें तो इसमें आपको 4 3.0 फास्ट USB पोर्ट देखने को मिलता है। SD और TF कार्ड स्लॉट, एक USB-C पोर्ट और 3.5 mm ऑडियो जैक भी मिलता है, यानी कनेक्टिविटी की अब टेंशन खत्म। डेटा ट्रांसफर हो या चलाना हो आपको माउस और कीबोर्ड, ये छोटा सा गैजेट सब संभाल लेगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करें और ऐसे ही टेक गैजेट के लिए फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।